खान ही नहीं, भारत के कुछ नेता जो भारत के खिलाफ जाकर अपना वक्तव्य देते हो, अगर उनके खिलाफ खड़ा होकर धीरज प्रताप की कलम में मां भारती का शेर बनकर दहाड़ा हो तो आपका समर्थन चाहेंगे। ये पहली दो लाइन इमरान खान के लिए कि सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक का मजा तो तुमने चखा है, सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक का मजा तो तुमने चखा है। अरे भारत अपना एटम बम दिवाली के लिए रखा है, अरे भारत अपना एटम बम दिवाली के लिए रखा है। और अब आप ये कविता सुने, आपको बहुत ही मजा आएगा। एक एक नेता जो भारत के विरोध करते हैं उन सबके खिलाफ जाकर सवाल पूछा गया है इस कविता में। ऐ इमरान मत छेड़ो भारत मां की जज्बात को, ऐ इमरान मत छेड़ो भारत मां की जज्बात को, डोकलाम में धूल चढ़ाया चाइना की औकात को, डोकलाम में धूल चढ़ाया चाइना की औकात को। एयर स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक, सरकार तेरा हिल जाएगा। देर से सही सुन लो, तुमको बात समझ ही आएगा। मोदी से जो टकराएगा इमरान मुंह की खाएगा। मुर्गा मुर्गी बेचो जाकर एटम बम गिराएगा, टूटी फूटी कारें बेचो एटम बम गिराएगा। और सुनिए सिद्धू, और सुनिए सिद्धू, चुपाव में बैठे अब कुछ ना कर पाएगा, भारत पाक का मसला तेरा खूटी पे टंग जाएगा। अरे सुनिए सिद्धू, चुपाव में बैठे अब कुछ ना कर पाएगा, भारत पाक का मसला तेरा खूटी पर टंग जाएगा। और आतंकवाद का मुद्दा को क्या तू जाकर निपटाएगा, और आतंकवाद के मुद्दा को क्या तू जाकर निपटाएगा। बुला रहा है भाजपा जो तुमको गले लगाएगा, बुला रहा है भाजपा जो तुमको गले लगाएगा। और पूछो उस कन्हैया से कि कश्मीर भी जाएगा, अरे पूछो उस कन्हैया से कि कश्मीर भी जाएगा। मांग रहा था आजादी तो जाए आजाद हो जाएगा, मांग रहा था आजादी तो जाए आजाद हो जाएगा। और भारत के मुस्लिम पहचाने पाक की असली भेष को, भारत के मुस्लिम पहचाने पाक की असली भेष को। मुस्लिम बैठे थे फिर क्यों रोका समझौता एक्सप्रेस को, मुस्लिम बैठे थे फिर क्यों रोका समझौता एक्सप्रेस को। और भारत की ओर से उतरा मोदी सत्ता के अब खेल में है, भारत की ओर से उतरा मोदी सत्ता के अब खेल में है। दो प्रधान जो बना रहे थे दोनों देखो जेल में है, दो प्रधान जो बना रहे थे दोनों देखो जेल में है। खून की नदियां बह जाएगा करने वाला जेल में है। और पूछो उस राहुल बाबा से अब कुछ ना कर पाएगा, और पूछो उस राहुल बाबा से अब कुछ ना कर पाएगा। चौकीदार को चोर कहा था क्या सबूत दिखलाएगा, चौकीदार को चोर कहा था क्या सबूत दिखलाएगा। मोदी से जो टकराएगा इमरान मुंह की खाएगा। अरे भारत का अपना मसला है अब चाइना भी ना आएगा, भारत का अपना मसला है अब चाइना भी ना आएगा। जाओ अर्थव्यवस्था सुधारो भारत से टकराएगा, अरे जाओ अर्थव्यवस्था सुधारो भारत से टकराएगा। मुर्गा मुर्गी बेचो जाकर एटम बम गिराएगा, जाओ पहले कर्जा मांगो एटम बम गिराएगा, टूटी फूटी कारें बेचो एटम बम गिराएगा। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद। मैं चाहता हूं कि आप इस कविता को भी पिछले कविता की तरह ही पसंद करेंगे। मैं आपका हमेशा आभारी रहूंगा। जय हिंद, वंस अगेन, थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।